ओ हेलो गाइस, देखो यहाँ पर कितनी सारी गाड़ियाँ। ओ वाव, देखो डंपर आ रही है। ओ देखो देखो, डंपर ने तो कितना पानी उछाला। चलो इसे यहाँ पर पानी में पार्किंग किया। ओहो, मॉन्स्टर ट्रक जा रही है। वाव, कितनी मस्त चल रही है। ओहो, मॉन्स्टर ट्रक तो कितना पानी उछाल रही है। चलो इसे भी पानी में पार्किंग किया। अरे वाह, ये तो चमकती हुई ऑटो रिक्शा जा रही है। अरे देखो, ऑटो रिक्शा तो कितने स्पीड में पानी उछालते हुए जा रही है। चलो इसे पानी में पार्किंग किया। ओहो, 3D जेसीबी जा रही है। वाह, ओ देखो, जेसीबी ने तो कितना सारा पानी उछाला। पानी में पार्किंग हो गई। ओ देखो, ये रेड वाइट डंपर कितने स्पीड से जा रही है। वाव, अरे देखो देखो, इस डंपर ने तो कितना सारा पानी उछाला। पानी में पार्किंग किया। ओ देखो देखो, रेड ब्लू मिनी डंपर जा रही है। ओ नो, ये तो पानी में पलटी खा गई। ओ वाव, देखो देखो, आर्मियों की जीप जा रही है। ओ नो, देखो देखो, ये मॉन्स्टर ट्रक भी तो इधर से ही आ रही है। अरे देखो देखो, दोनों एक साथ आ रहे हैं। ओ नो, एक्सीडेंट। ये गाड़ियाँ तो पानी में पलटी खा गई। ओ नो, कितनी गंदी हो गई गाड़ियाँ तो। ओ देखो देखो, ट्रैक्टर आ रही है। ओ देखो, कितना पानी उछाली ट्रैक्टर ने तो। वाव, पानी में पार्किंग किया। ओ देखो देखो, कितने अच्छे लग रहे सारी गाड़ियाँ तो। ओहो, कहाँ जा रहे हो? वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब तो कर दो।